ઝોન વન એલસીબી પોલીસ ટીમને મહત્વની સફળતા મળી છે પોલીસની ટીમે અફીણના જથ્થા સાથે કિસમને ઝડપી પાડ્યો છે પોલીસે પચાસ હજારથી વધુની કિંમતના એકસો અડસઠ ગ્રામ અફીણ સહિત કુલ પાસઠ હજારનો મુદ્દામાલ જપ્ત કરી વધુ તપાસ હાથ ધરી છે સુરત દિવસે દિવસે જાણે ક્રાઇમ સિટી બનતું જઈ રહ્યું છે વારંવાર નશાનું નેટવર્ક અહીંથી ઝડપાતું રહે છે ત્યારે ફરી એકવાર નશાનો વેપાર સુરતના ઝોન વન એલસીબી પોલીસ ટીમે सारोली चेक पोस्ट पर 3.3 रास्तापासे से अफीमना जत्था साथे किसीमने झडपी पाड्यो छे पुलिस ने 50000 से बढु कीमत ना 168 ग्राम अफीम सहित कुल 65000 નો મુદ્દામાલ જપ્ત કરી વધુ તપાસ હાથ ધરી છે મહેરબાન સિટી સર કે આગેવાની મેં અમે નો ડ્રગ્સ ઇન સુરત સિટી કા કેમ્પેન અપનાયા હે ઇસકે તહેત ઝોન उत्तम कार्य में हमने एम्प्लॉय किया और सारोली पुलिस स्टेशन के विस्तार में नियोल चेक पोस्ट के सामने छेड़छा ग्राम के फ्रंट रास्ता के पास हमें एक बातमी मिली कि एक इसम जो है वो मादक पदार्थ जैसे अफीम है उसका वहां पे उसके पास जत्था है इस बातमी के आधार पे हमने वहाँ पे रेड का ऑर्गेनाइजेशन किया और वहाँ पे हमें वन ग्राम अफीम जिसकी कुल कीमत पचास हज़ार है और मोबाइल फ़ोन पंद्रह टोटल सिक्सटी का मुदामल हमें वहाँ से बरामद हुआ जो पकड़ाया हुआ आरोपी है उसका नाम राजू राम उर्फ राजेश भैया राम पटेल है इसका रहवासी रह ये तमिलनाडु से है और गणपतिपुरम जगह नाम का जगह वहाँ से रहने वाला है और इसका मूल राजस्थान के है इसके तहत हमने एन के एक्ट के तहत केस रजिस्टर किया है और हम आगे की कार्रवाई कर रहे हैं और हम इस पर और भी वॉच में हैं कि ऐसे जो सप्लाईज़ और कंसाइनमेंट्स आती हैं ये कहाँ से आती हैं इसका ट्रेस क्या है और ये कौन से ओरिजिन और डेस्टिनेशन को हम ट्रेस करके आरोपियों तक तो पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं नहीं आरोपी का अभी तक कोई गुनाहित इतिहास सामने नहीं आया है